हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो मैं गंगा का जल स्तर कितना बढ़ गया ये दिखाऊंगा आपको। पूरा मेरा आधा बाइक डूब जा रहा था और आप देखिए मैं कहाँ कहाँ का वीडियो बनाया हूँ और कमेंट में बताइए मुझे। अच्छा, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ठीक है। करें और सब्सक्राइब भी करें। समझ गया। चला चल रही यूं ही चल रही कितनी हसीन है ये दुनिया। फूल सारे झमेले देख फूलों के मेले बड़ी रंगीन और अब हम पहुँच गए गदौलिया। दशाश्वमेध घाट पे इतना पानी भरा हुआ है। बात तो सही है। वापसी जाते टाइम देखा था कि पानी बहुत ज़्यादा भरा था और वहाँ पे बैरियर लगा हुआ था। सो हम कोई रिस्क लेना नहीं चाहते थे। सो हमने शॉर्टकट बनाया और यहाँ से पहुँच गए हम रामनगर घाट पे। पूरा पानी था। सो हमने खूब इंजॉय किया, वीडियोस बनाई एंड फोटो खींची। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।